नमस्कार, स्टेट बस न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रतिमा शाह। आइए बढ़ते हैं आज की तमाम खबरों की ओर। शिक्षा विभाग से बेहतर आउटपुट की उम्मीद रखने वाले शिक्षा मंत्री जरा ध्यान दीजिए। बिहार की शिक्षा व्यवस्था किस तरह से सो रही है और न सिर्फ जिस समय बच्चों को शिक्षा देना चाहिए उस समय सो रही है, बल्कि यूं कहें कि शिक्षा व्यवस्था खराटे मार रही है तो शायद ही गलत होगा। तस्वीरें कटिहार आजमनगर प्रखंड के महेशपुर पंचायत अंतर्गत श्री कोल गांव स्थित प्राथमिक विद्यालय श्री कोल अनुसूचित जाति स्कूल से है, जहां शिक्षिका दीपाली बच्चों के कक्षा में पढ़ाने के बजाय कुर्सी में ही आराम फरमाते हुए पूरी तरह से नींद के आगोश में है। विद्यालय के कक्षा में मौजूद छात्र छात्राएं मैडम को आवाज देकर नींद से जगाने की भरपूर कोशिश करती है, मगर मैडम पूरी तरह से नींद के आगोश में है। करता था ना जी, सब दर्द करता तो क्या नाम है आपका? तो जानते हैं ना। कौन स्कूल है? ये स्कूल तो देखे ना, वही तो स्कूल है क्या क्या नाम है? श्री कोल अनुसूचित जाति। सबसे बड़ी बात क्या है कि ऐसे हालत को लेकर विद्यालय के प्रभारी प्रधानाध्यापक कितने दबाव में हैं, या उनके बयान से ही समझने की कोशिश कीजिए। उनकी माने तो दीपाली मैडम बेहद कारक है और उनको ज्यादा कुछ बोलने पर हंगामा हो सकता है, इसलिए चुप रहना ही बेहतर होगा। मगर लगातार मीडिया और स्थानीय लोगों के दबाव के बाद प्रभारी प्रधानाध्यापक कार्रवाई की बात कह रहे हैं। निश्चित तौर पर जिस दौर में शिक्षा मंत्री शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए शिक्षकों से आउटपुट की उम्मीद रख रहे हैं, उसी दौर में ऐसी तस्वीर होना बहुत ही दुखद है। तो मतलब कि गलत, अगर ऐसी बात है गलत है। चूंकि आपकी उपस्थिति में विद्यालय का संचालन हो रहा है और आपकी उपस्थिति काम में थे, अभी जो है ये इलेक्शन वाला ये जो है भर रहे थे। कौन विद्यालय है सर? ये प्राथमिक विद्यालय श्री कोल SC। कौन शिक्षिका है वो सो रही थी। अगर वो है तो इसका जवाब देगी वो। आपके स्तर से क्या कार्रवाई की जाएगी? हाँ, आपके स्तर से क्या कार्रवाई की जाएगी? कार्रवाई की जाएगी उसको, अगर मतलब कि वो सोती है। हाँ बिल्कुल, वो जो है क्या स्कूल आती क्या गए सोने के लिए? हाँ ये हो गया, उससे हमारा मतलब होट हो गया। क्या देख लेंगे अभी? क्या देख लोगे तुम? कौन ये बात कौन बोल रही है? वही टाइम नहीं आओ। कौन वही सर? वो जो शिक्षिका क्या नाम है वो उसका? आपसे ये बात आप कैमरे पर देख करके बात कीजिए। कौन वही? कौन आपको धमका रही थी? वो दिवाली है, दीपाली है। कौन है दीपाली? शिक्षिका है। कौन है? आप अपना परिचय दीजिए। आपका क्या नाम है? मोहम्मद मुजफ्फर है, कौन से पद पर हैं यहाँ पर? प्रभारी। ठीक। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए स्टेट बस के YouTube चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।